नमस्कार साथियों, यहाँ हमारा लग रहा है अभी कढ़ाई चिकन। मसाला डाल दिया कढ़ाई का, अभी चिकन डाल दिया उस्ताद जी ने। अभी डालेंगे ग्रेवी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़। नई नई डिशें मैं बनाता हूँ, उसको लाइक कीजिए और बताइए कैसा लगा आपको। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो दोस्तों और मेरी बहनों, प्लीज़ रिक्वेस्ट है आपके आगे। थैंक यू गाइस, बाय बाय।